बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। अल्लाह पाक आप सबको सेहत और तंदुरुस्ती के साथ रखे। शनवारी कढ़ाई या पेशावरी कढ़ाई की रेसिपी लेकर हाजिर हुई हूँ एक न्यू व्लॉग के साथ। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी और आप इसको घर पे ज़रूर ट्राई करेंगे। बनाना बहुत ही आसान है। चिकन, टमाटो, चिलीज़, जिंजर, ऑयल और मैंने गार्लिक ले लिया है। सारी चीज़ें रेडी है। अब एक प्यारी सी कढ़ाई मैंने ले ली है और देखिए चमकती हुई कढ़ाई में सबसे पहले मैंने ऐड किया है तकरीबन हाफ कप ऑयल। ऑयल को गर्म करेंगे पहले और फिर बाद में इसमें मज़ीद इंग्रेडिएंट्स ऐड करने स्टार्ट करेंगे। तो ये बिल्कुल मैंने रेस्टोरेंट स्टाइल बनाया है। सबसे पहले मैंने सॉल्ट ऐड किया है हाफ टी स्पून, ज़्यादा नहीं किया क्योंकि बाद में भी ऐड होगा। फिर मैं इसमें ऐड करूँगी सारा चिकन फ्राई होने के लिए। सॉल्ट ऐड करने की मेन वजह ये है कि इससे जो चिकन जब फ्राई करते वक्त बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं, आराम से आपकी दोनों साइड जो है वो फ्राई भी हो जाएंगी और थोड़ा टेस्ट भी चिकन में डेवलप हो जाएगा। तो बस इसी तरीके से हम इसको फ्राई करते हैं, अप साइड डाउन करते जाएंगे ताकि जो साइड हमारी कलर चेंज कर चुकी है तो दूसरी साइड का कलर चेंज हो जाए। बनाना बहुत आसान है, कोई भी बना सकता है घर में। अगर आपके घर में सडन गेस्ट आ जाए तो झटपट बन जाएगी, मेहमान भी खुश और आपकी भी वाह वाह। तो बस ये देख लीजिए कि कैसे बनती है। बिल्कुल थोड़े से इंग्रेडिएंट्स तो देखिए जी आसानी से बन जाएगी और पता भी नहीं चलेगा। ये देखिए जी सारे इंग्रेडिएंट्स तो आपके पास घर में ही मौजूद है। सिर्फ एक चिकन ही लाने वाला होता है और वो भी यूजुअली घर में होता है। तो बस ये बना लें और ख़ुद भी इंजॉय करें, मेहमानों को भी इंजॉय करें। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें पहले मेरे चैनल को। बेल आइकॉन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले, क्योंकि मैं देख रही हूँ कि काफ़ी लोग जो हैं वो बग़ैर सब्सक्राइब किए हुए देख रहे हैं। तो आपकी एप्रिसिएशन के इसी तरह मुझे मिलेगी कि अगर आप मेरे चैनल को साथ साथ सब्सक्राइब भी करेंगे। अब जी तो थोड़ा सा जैसे ही कलर चेंज हुआ है ऐड करी हूँ ये सारा मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट जो है वो इसमें ऐड कर दिया है। थोड़ा सा पानी ऐड किया है और ये पानी ऐड करना ज़रूरी है क्योंकि रेस्टोरेंट स्टाइल में बिल्कुल ऐसे ही पानी ऐड किया जाता है। वो गार्लिक को पानी के साथ ऐड करके ही कढ़ाइयों में डालते हैं। अब ये देखिए कढ़ाई चिकन का काफ़ी कलर जब चेंज हो गया है तो मैंने इसमें ऐड किए हैं टमाटोस। ये तकरीबन मेरे पास 3 टमाटोस थे और बड़े-बड़े थे तो बस मैंने इसलिए 3 ले लिए। अगर आपके पास छोटे हो तो आप ज़्यादा ऐड कीजिएगा, ठीक है। इस तरह 2-2 पीसेस दरमियान से इसको कट करके मैंने रख दिया और अब मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है स्टीम के लिए। ये सिर्फ मैंने स्टीम के लिए किया है कि टमाटरों का छिलका बआसानी उतर जाए। और अब मैंने इसको ढक दिया है, ढक्कन दे दिया है और इसको मैं तकरीबन 7 मिनट्स के लिए छोड़ दूंगी या 5 मिनट्स के लिए। 5 मिनट्स के बाद आप जब ढक्कन ओपन करेंगे तो देखिएगा, ये देखें आराम से, ये देखिए छिलके उतरे। बासानी जो है ना वो आपका सारा जो छिलका है वो रिमूव हो जाएगा और आप किसी भी टोंग की मदद से इसको रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। पानी ज़्यादा ऐड नहीं करना है क्योंकि चिकन भी अपना पानी रिलीज़ करता है तो फिर ज़्यादा पानी की हमें ज़रूरत नहीं पड़ती। मैंने सिर्फ स्टीम के लिए थोड़ा सा पानी ऐड किया था। ये देखिए जी आसानी सारे छिलके रिमूव हो गए हैं टमाटर के। ये तरीका वैसे मुझे बहुत आसान लगता है। अगर आप चाहें तो आप इसकी टमाटो की प्यूरी भी बना के डाल सकते हैं, मगर ये कढ़ाई बनानी है तो इसी तरह ही बनाई जाती है। अब टमाटरों को अच्छे तरीके से क्योंकि गल चुकी हैं तो मैं ज़रा सा प्रेस करूँगी तो खुद ही देखें वो ग्रेवी में ऐड होते जाएंगे और आहिस्ता आहिस्ता मज़ीद जो है ना वो जब पकते जाएंगे तो बिल्कुल वो ग्रेवी के साथ बिल्कुल मिक्स हो जाएंगे। आसानी देखें ये गल चुके हैं, ठीक है। चिकन तो अब हर घर की खुराक है और हर घर में ही बनता है, डिफरेंट स्टाइल्स का होता है। इतने तो चिकन की रेसिपीज़ हैं लेकिन जो आसानी से बन जाती है इंसान सोचता है कि चलो वही बना लूँ, क्योंकि रोज़मर्रा के कामों में इंसान इतनी बिज़ी होता है। अब स्पाइसेस ऐड कर रही हूँ मैं
टीस्पून मैंने ऐड किया है इसमें ब्लैक पेपर का और चिली फ्लेक्स का। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये ज़ीरे का, ठीक है। भुना हुआ कुटा हुआ ज़ीरा अगर हो तो बहुत ज़्यादा बेस्ट है, उसकी खुशबू ही अलग आएगी, ठीक है। नमक ऑलरेडी पहले ऐड था, तो अब हम बिल्कुल ज़रा सा डालेंगे बाद में, अभी नहीं। ये मैंने कोरिएंडर पाउडर यानी सूखा धनिया ऐड किया है, ठीक है। बस इसको इस तरीके से मिक्स कर लीजिए ताकि मसाले जो है ना, जितने भी स्पाइसेस मैंने इसमें ऐड किए हैं वो चिकन के साथ रच बस जाएँ। देखिए चिकन ने अपना पानी कितना रिलीज़ कर दिया, मैंने तो ज़रा सा पानी डाला था। वो टमाटरों का पानी भी बीच में शामिल हो गया है और इस वजह से चिकन का मिल के तो ये पानी जो है ना वो सब कुछ यही है। हल्दी पाउडर डाला मैंने, मिक्स करेंगे अब इसको। और ये देखें जी, मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा सॉल्ट, अब कम डालूँगी, ठीक है। पहले मैंने ज़्यादा डाला था, आप अपने ऐड टू टेस्ट कीजिएगा। अगर कम खाते हैं तो बेशक मत डालिएगा, अगर ज़्यादा खाते हैं तो फिर डाल सकते हैं, ये आप पर डिपेंड करता है टोटली। सॉल्ट आपने ऐड करना है अपने अकॉर्डिंगली। और अब मैं सारी ग्रीन चिलीज़ जो हैं, 4 से 5 ग्रीन चिलीज़ जो हैं वो मैंने इस तरह क्रश करके इसमें डालनी है। और अब इसका अच्छे तरीके से मैं इसको भुनाई करूँगी कि यहाँ तक कि पानी जो है वो इसका सारा ड्राई हो जाए। जितनी ग्रेवी आपने रखनी है उतनी रख लीजिएगा, बाकी सब ड्राई होगा। मज़ेदार सी खुशबू आ रही थी इस मौके पर, बहुत प्यारी खुशबू आती है। ये मैंने अब थोड़ा सा इसमें ऐड किया है पेपरिका पाउडर, रेड चिली नहीं है, सिर्फ इसको कलर देने के लिए कश्मीरी लार्ज मिर्च जो है वो ज़रा सी आप इसमें ऐड कर सकते हैं, हाफ की भी हाफ टी स्पून, ठीक है। और अगर नहीं भी है तो ये ऑप्शनल है, नहीं ऐड करना चाहते तो बेशक मत कीजिएगा, कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अक्सर लोगों के घर पे नहीं होती, जिनके घर पर है वो डाल लें, जिनके घर पे नहीं है वो बेशक ना डालें, ठीक है। ये देखिए पानी ड्राई हो गया था, बस मेरी कढ़ाई रेडी है और हम इंजॉय करेंगे अपना लंच। होपफुली आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी, इजी और बहुत मज़े की। तो इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट रेसिपी के साथ फिर जल्दी हाजिर होंगी, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।